मैं मेरे धंधे में हर एक का इंटरेस्ट हो। मैं इस धंधे में आया क्योंकि मुझे यही करना था। क्या समझा? तब तक मस्त सो जाता हूँ और बाद में उठ के बाजू वाले मुन्ना जब तक मंजिल को पा नहीं लेते इस रास्ते को छोड़ना मुमकिन नहीं। चुकी है मंजिल पाने की तलब, अब खुद को मेहनत की आग में झोंक देंगे। ठोकरें कहती हैं मारा जाएगा, हौसले कहते हैं देख लेंगे।